हेलो दोस्तों, मैं हूं आपके दोस्त और होस्ट भाग्यश्री। इनबीसीएन की बॉलीवुड गॉसिप पे आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं फिल्म जगत की कुछ हॉट खबरें। आलिया भट्ट की सिस्टर शाहिन भट्ट की आई हैव नेवर बीन अनहैप्पियर नाम की बुक हुई रिलीज। मौके पर पूरी भट्ट फैमिली हुई मौजूद। सबसे पहले शाहिन भट्ट ने अपनी बुक के बारे में बताया कि ये बुक एक डिप्रेशन के ऊपर बनी है। जो लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं, उन्हें कैसे वहाँ से बाहर निकलना है और कैसे अपने आप को स्ट्रांग बनाना है। इसके अलावा शाहिन ने बताया कि इसके ऊपर कोई भी फिल्म नहीं बनेगी। मेरे फैमिली मेंबर्स का रिएक्शन बहुत ही अच्छा था और उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट भी किया। इट वाज अ न्यू इंट्रोडक्शन, ऑथर शाहिन, सिस्टर आलिया। इट फेल्ट रियली नाइस, लाइक ऑल माय ब्लड वेसल्स आर जंपिंग राइट नाउ। शाहिन भट्ट has written her first book. I've Never Been Unhappier is an honest, bare tell of her life and her frequent visitor, depression. Okay, so it doesn't happen very often, but the whole Bhatt family is in the room tonight, okay? I'm just giving you a couple of warnings. We are a passionate bunch, and when we're together, we either scream or we cry. And there is some laughter, but it gets intense. Benetton की ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर जानवी कपूर ने लॉन्च किया Benetton के कुछ नए फ्रैग्रेंस, जो कि है ही और श्री दोनों के लिए। इस मौके पर जानवी कपूर को जब ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बुलाया गया, तब उन्होंने इस शब्द को बहुत बड़ा बताते हुए कहा कि मुझे सिर्फ ब्रांड एम्बेसडर कहिए। और साथ ही में वहाँ पर उनसे मिलने आए फैंस को देख कर भी जानवी कपूर बहुत खुश हुई थी। सभी के साथ उन्होंने फोटोज भी ली। वहीं फ्रैग्रेंस को लेकर जब जानवी से एक सवाल किया गया कि आपने पहला फ्रैग्रेंस कब यूज किया था, तब जानवी कपूर ने बताया कि मैंने फर्स्ट फ्रैग्रेंस अपने डैड का परफ्यूम यूज किया था। इट्स बीन वेरी एक्साइटिंग एक्चुअली द फर्स्ट टाइम माय इट्स एक्चुअली आई थिंक वन ऑफ माय फर्स्ट बिग ब्रांड एसोसिएशंस एंड दे टुक मी टू बार्सिलोना ऑन आवर फर्स्ट ट्रिप। And it was the first time I went to Barcelona and I met the entire team and everyone was so kind and so welcoming and they really explained to me what the brand stands for and I had so much respect for the messaging that they were trying to put out yeah. And I really believe in their products and I use them and I actually really enjoy the fragrances. So the one for women is very, it's a mix of everything that I love. It's floral, it's got a little bit of jasmine in it, which is a scent that I associate very strongly with my childhood. And it's got like a lot of fruity flavors in it. It's got peach. So it's very fresh and it's light. I actually really liked Papa's perfume. So as a kid, I would go into his wardrobe and I'd always put on his perfume. I like men's perfume a lot actually. Amazon original series Inside Age 2 के trailer launch के मौके पर series के star cast रहे मौजूद। इस लॉन्च के दौरान सभी बहुत खुश और एक्साइटेड नजर आ रहे हैं। वह इस लॉन्च पे ऋचा चड्ढा की कमी न सिर्फ हमें बल्कि विवेक ओबराय को भी नजर आई है और उन्होंने सबके सामने कह दिया कि वो उन्हें कितना मिस कर रहे हैं। उसके बाद सभी से एक एक कर सवाल पूछा गया और सभी ने अपने आंसर्स भी दिए। आई थिंक विक्रांत धवन, स्पिरिट ऑफ विक्रांत धवन इज पावर, राइट? सो पावर इज हिज ड्रग, पावर इज हिज वेपन एंड एट द एंड ऑफ द फर्स्ट सीजन इट्स ऑल टेकन अवे। They've taken away his power, they've taken away his status, they've taken away his relevance and basically taken away his entire kingdom that he's built. The second season, what was exciting was to bring a whole different kind of Vikrant Dhawan, someone with vulnerabilities, someone with insecurities, with fears, but also with a seething rage, a burning vengeance, you know, like a dark phoenix rising, coming back like a wounded lion to win his territory again, to take back his kingdom. And that was super exciting. And I must say that working with this mad guy, this absolutely insane guy with a long beard, big shout out to my darling Richa, I'm missing her, Zarina Malik. The love-hate relationship continues. So yeah, it was a trip. It was an amazing trip. TV के मशहूर एक्टर अनूप सोनी ने उनके कुछ खास दोस्तों के लिए रखी उनके शॉर्ट फिल्म लेवल 13 की स्पेशल स्क्रीनिंग। लेवल 13 एक ऐसी मूवी है जो कि बहुत खास है अनूप सोनी के लिए। अनूप सोनी के साथ संध्या मृदुल, राजीव पॉल और स्वाति सेमपाल भी इसमें दिखाई देंगे। लेवल 13 में कई सारे सस्पेंस थ्रिलर है जो सबको देखने में बहुत मजा आएगा। वैसे हम आपको बता दें कि अर्शद वासी, मंजरी फडणवीस,
डोनल्ड देश, करण मेहरा और निशा, इकबाल खान, विनय जैन जैसे कुछ मशहूर फेसेस भी देखने को मिलेंगे। या मुझे एक्चुअली जो एंड था फिल्म का क्लाइमैक्स, वो मैं गेस नहीं कर पाया। मेरे दिमाग में दो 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 चार अजीब अजीब चीज़ें आई थी, बट मैं ये गेस नहीं कर पाया। देयर वाज अ गुड शॉकर, अ वेरी डिफरेंट एंड, एंड इट्स अमेजिंग, इट डजंट लीड देयर। वेरी नाइसली स्क्रिप्टेड। आई मीन समीर, आई नो हिम वेरी वेल, ही इज अ ब्राइट फिल्म मेकर, एंड ऑब्वियसली द फिल्म हैज वॉन सो मेनी अवार्ड्स, बाउंड टू, बिकॉज व्हेन यू कम आउट यू रियलाइज, ओह गॉड, आई डिडंट एक्सपेक्ट दैट। यू नो, जब फिल्म प्रिडिक्टेबल हो जाती ना तो मज़ा नहीं आता, और जब आप सोचते हैं कुछ और डायरेक्टर कुछ और दिखाता है तब लगता है बढ़िया है। यश नार्वेकर, पलक बुचाल और टिकटॉक स्टार अनम दरबार का नया ट्रैक नई जीना वरी ओरिजिनल पर हुआ रिलीज। इस सॉन्ग को पलक मुचल और यश नार्वेकर ने अपनी आवाज दी है। ये सॉन्ग एक रोमांटिक लव स्टोरी है जिसमें दो स्ट्रेंजर्स को डेस्टिनी कैसे मिलती है ये दिखाया गया है। इस सॉन्ग के लिरिक्स कुणाल वर्मा ने लिखा है और इस गाने के म्यूजिक सुपरवाइजर अमान मलिक है। मीडिया से बात करते हुए यश नार्वेकर ने अपने सॉन्ग नई जीना के बारे में बताया कि इसके आइडिया कहाँ से आई है और कैसे वो इस गाने के पार्ट बने, गाने की शूटिंग कहाँ कम्प्लीट हुई और कितनी मस्ती आप की। I'd like to just say one thing, I'm hope I'm not wasting too much time, but Kunal has, like, we met like around 3 years back before Hasi Ban Gaye was happening, it was happening actually. And from that song till this song, you know, it's been like, I've been with him like constantly sharing ideas and stuff like that. He has a very big part to play in the way I think as far as lyrics is concerned. While composing also, phonetics and stuff is very important. So he's been a very good guiding force for me also. And the kind of, isi saal tumhi aana hai yaar, itna bada gaana hai. Bhai, thank you so much for being a part of this project. Thank you so much. Film Panipat ki special screening Mumbai mein Yashraj studio mein rakhi gayi thi, jahan Bollywood ke tamam kalakar film dekhne pahunche the. इस फिल्म पानीपत के स्क्रीनिंग में हरमन बवेचा, विपुल अमृतलाल शाह, सिद्धार्थ रॉय कपूर, गोले बहल, मधुर भंडारकर और उनकी वाइफ, मोहित मारवा और उनकी वाइफ, जुनू चोपड़ा और उनके ब्रदर अभय और रोहित धवन, वरुण शर्मा, नुपुर सेनन, जाकी भगनानी, अनु मलिक और उनकी फैमिली, चंकी पांडे और साजिद खान, वरदा नाडियडवाला, सोनाली कुलकर्णी, सिद्धांत कपूर और उनकी मदर, इला अरुण, मोहनीश बहल विद फैमिली, बंटी वालिया, शशांक काहितान, अंशुला कपूर, आशुतोष गोवारीकर, अक्षय कुमार, अनिल कपूर, कुणाल रावल और दूसरे कई के सेलिब्रिटीज नजर आए। बॉलीवुड गॉसिप में फिलहाल इतना ही, कल फिर मिलते हैं फिल्म इंडस्ट्री के खट्टे मीठे खबरों के साथ। अलविदा।